पृथ्वी की श्रृंगार माला, पार्वती जी की सपत्नी और स्वर्ग आरोहण के लिए वैजयंती पताका रूपिणी है। हे माता भागीरथी, मैं आपसे यह प्रार्थना करता हूँ कि तुम्हारे तट पर निवास करते हुए, तुम्हारा जलपान करते हुए, तुम्हारी तरंग भृंगी में तरंगायमान होते हुए, तुम्हारा नाम स्मरण करते हुए और तुम ही में दृष्टि लगाए हुए मेरा शरीर पार हो। हे गंगे, तुम्हारे तटवर्ती तरुवर के कोटर में पक्षी होकर रहना अच्छा है, तथा हे नरक निवारिणी, तुम्हारे जल में मत्स्य या कच्छप होकर जन्म लेना भी बहुत अच्छा है, किंतु दूसरी जगह मधुमत्त गजराजों के जमवट के घंटारव से भयभीत हुए शत्रु महिलाओं से स्तुत पृथ्वीपति भी होना अच्छा नहीं। हे माता है, मैं भले ही आपके आर पार रहने वाला जन्म मरण क्लेश को सहन न करने वाला कोई बैल, पक्षी, घोड़ा, सर्प अथवा हाथी हो जाऊं, किंतु आपसे दूर किसी अन्य स्थान पर ऐसा राजा भी ना हूं जिस पर वारांगनाएं मंद मंद झनकारते हुए कंकड़ों की सुमधुर ध्वनि से युक्त चमर डुला रही हूं। हे परमेश्वरी, हे त्रिपतगे, हे भागीरथी, मरने के अनंतर देवांगनाओं के कर कमलों से सुशोभित सुंदर चमरों की हवा से सेवित हुआ मैं अपने मृत शरीर को काकों से कुरेदा जाता हुआ, कुत्तों से भक्षित होता हुआ, गीदड़ों से लुंठित होता हुआ, तुम्हारे स्रोत में पड़कर बहता हुआ, कभी किनारे के स्वल्प जल में हिलता हुआ और फिर तरंग भंगियों से आंदोलित होता हुआ कब देखूंगा, जो भगवान विष्णु के चरण कमल का नूतन मृणाल कमलनाल है, तथा कामारी त्रिपुरारी के ललाट की मालती माला है। वह मोक्ष लक्ष्मी की विलक्षण विजय पताका जय को प्राप्त हो। कली कलंक को नष्ट करने वाली वह जानवी हमें पवित्र करे, जो ताल, तमाल, साल, सरल तथा चंचल वल्लरी और लताओं से आच्छादित है, सूर्य किरणों के ताप से रहित है, शंख, कुंद और चंद्र के समान उज्जवल है, तथा गंधर्व, देवता, सिद्ध और किन्नरों की कामिनियों के पीन पयोधरों से आस्फालित टकराया हुआ है। वह अत्यंत निर्मल गंगा जल नित्य प्रति मेरे स्नान के लिए हो, जो श्री मुरारी के चरणों से उत्पन्न हुआ है, श्री शंकर के सिर पर विराजमान है तथा संपूर्ण पापों को हरने वाला है। वह मनोहर गंगाजल मुझे पवित्र करे, जो पापों को हरण करने वाले दुष्कर्मों का शत्रु, तरंग में शैल खंडों पर बहने वाला, पर्वतराज हिमालय की गुहाओं को विदीर्ण करने वाला, मधुर कलकल ध्वनि युक्त और श्री हरि की चरण रज को धोने वाला है। वह निरंतर शुभकारी गंगाजल मुझे पवित्र करे। जो पुरुष वाल्मीकि जी से के रचे हुए इस कल्याण पर गंगाष्टक को प्रातःकाल एकाग्र चित्त से पढ़ता है, वह अपने शरीर की कली कलमश रूप कीचड़ को धोकर शीघ्र ही मोक्ष प्राप्त करता है और फिर संसार समुद्र में नहीं गिरता। हे देवी, तुम्हारे तीर पर केवल तुम्हारा जलपान करता हुआ विषय तृष्णा से रहित हो मैं श्री कृष्ण चंद्र की आराधना करूं। हे सकल पाप नाशिनी, स्वर्ग सोपान रूपिणी, तरल तरंगिनी देवी गंगे, मुझ पर प्रसन्न हो। हे भगवती, तुम श्री महादेव जी के मस्तक की लीलामयी माला हो, जो प्राणी तुम्हारे जलकण के अणु मात्र को भी स्पर्श करते हैं, वे कली कलंक के भय को त्याग कर देवपुर की चमर धारिणी अप्सराओं की गोद में शयन करते हैं। ब्रह्मांड को फोड़कर निकलने वाली महादेव जी की जटा लता को उल्लसित करती हुई, स्वर्गलोक से गिरती हुई सुमेरु की गुफा और पर्वतमाला से झड़ती हुई, पृथ्वी पर लौटती हुई पाप समूह की सेना को कड़ी फटकार देती हुई, समुद्र को भरती हुई देवपुरी की पवित्र नदी गंगा हमें पवित्र करे। स्नान करते हुए हाथियों के कुंभ स्थल से झरते हुए मद रूपी मदिरा की गंध के कारण
मधुप वृंद जिससे मतवाले हो रहे हैं, सिद्धों की स्त्रियों के स्तनों से बहे हुए कुमकुम के मिलने से जो पिंगल वर्ण हो रहा है, तथा साय प्रातः मुनियों द्वारा अर्पित कुश और पुष्पों के समूहों से जो किनारे पर ढका हुआ है, हाथियों के बच्चों की सूंडों से जिनकी तरंगों का वेग आक्रांत हो रहा है, वह गंगाजल हमारा कल्याण करे। जन्नू महर्षि की कन्या पापनाशिनी भगवती भागीरथी पहले ब्रह्मा के कमंडलों में जल रूप से, फिर शेषशाही भगवान के पवित्र चरणोदक रूप से और तदंतर महादेव जी की जटा को सुशोभित करने वाली मणि रूप से दिख रही है। हिमालय से उतरने वाली, अपने जल में गोता लगाने वालों का उद्धार करने वाली, समुद्र विहारिणी, संसार संकटों को नाश करने वाली, विस्तार में शेष नाग का अनुकरण करने वाली, शिव जी के मस्तक पर लता के समान सुशोभित, काशी क्षेत्र में बहने वाली मनोहारिणी गंगा जी विजयनी हो रही है। यदि तुम्हारे तरंग नेत्रों के सामने यदि तुम्हारी तरंग नेत्रों के सामने आ जाए तो फिर संसार की तरंग कहाँ रह सकती है। तुम अपना जलपान करने पर वैकुंठ लोक में निवास देती हो। हे गंगे, यदि जीवों का शरीर तुम्हारी गोद में छूट जाता है तो हे माता, उस समय इंद्र पद की प्राप्ति भी अत्यंत तुच्छ मालूम होती है। तीनों लोकों की सार सर्व देवांगनाएं जिसमें स्नान करती हैं, ऐसे विस्तृत जल वाली पूर्ण ब्रह्म स्वरूपिणी स्वर्ग मार्ग में भगवान के चरणों की धूली धोने वाली, हे गंगे, जब तुम्हारे जल का एक कण मात्र ही ब्रह्म हत्या आदि पापों का प्रायश्चित है, तो हे त्रैलोक्य पाप नाशिनी, तुम्हारी स्तुति करने में कौन समर्थ है। हे देवी गंगे, प्रसन्न हो। हे शिव की संगिनी मात गंगे, शरीर शांत होने के समय, प्राण यात्रा के उत्सव में तुम्हारे तीर पर सिर नवाकर हाथ जोड़े हुए आनंद से भगवान के चरण युगल का स्मरण करते हुए मेरी अविचल भाव से हरिहर में अभेदात्मिकता नित्य भक्ति बनी रहे। जो पुरुष शुद्ध होकर इस पवित्र गंगाष्टक का पाठ करता है, वह सब पापों से मुक्त होकर वैकुंठ लोक में जाता है। हे देवी गंगे, तुम देवगण की ईश्वरी हो। हे भगवती, तुम त्रिभुवन को तारने वाली, विमल और तरल तरंगमयी तथा शंकर के मस्तक पर विहार करने वाली हो। हे माता, है तुम्हारे चरण कमलों में मेरी मति लगी रहे। हे भागीरथी, तुम सब प्राणियों को सुख देती हो। हे माता, है वेद शास्त्र में तुम्हारे जल का महात्म्य वर्णित है, मैं तुम्हारी महिमा कुछ नहीं जानता। हे दयामयी, तुम मुझ अज्ञानी की रक्षा करो। हे गंगे, तुम श्री हरि के चरणों की चरणोदकमयी नदी हो। हे देवी, तुम्हारी तरंगे हिम, चंद्रमा और मोती की भांति श्वेत है। तुम मेरे पापों का भार दूर कर दो और कृपा करके मुझे भव सागर से पार उतारो। हे देवी, जिसने तुम्हारा जल पी लिया, अवश्य ही उसने परम पद पा लिया। हे माता है गंगे, जो तुम्हारी भक्ति करता है उसको यमराज नहीं देख सकता, अर्थात तुम्हारी भक्तगण यमपुरी में न जाकर वैकुंठ में जाते हैं। हे पतित जनों का उद्धार करने वाली जहनु कुमारी गंगे, तुम्हारी तरंगे गिरिराज हिमालय को खंडित करके बहती हुई सुशोभित होती हैं। तुम भीष्म की जननी और जहनु मुनि की कन्या हो। पतित पावनी होने के कारण तुम त्रिभुवन में धन्य हो। हे माता, तुम इस लोक में कल्पलता की भांति फल प्रदान करने वाली हो। तुम्हें जो प्रणाम करता है वह कभी शोक में नहीं पड़ता। हे गंगे, तुम समुद्र के साथ विहार करती हो और तुम्हारा चपल अपांग नेत्र कोण विमुख वनिता की तरह चंचल है। हे गंगे, जिसने तुम्हारे प्रभाव में स्नान कर लिया वह फिर मातृगर्भ में प्रवेश नहीं करता। हे जाह्नवी, तुम भक्तों को नरक से बचाती हो और उनके पापों का नाश करती हो। तुम्हारा महात्म्य अतीव उच्च है। हे करुणा कटाक्ष वाली जन्नू पुत्री गंगे, मेरे अपावन अंगों पर अपनी
पावन तरंगों से युक्त हो उल्लसित होने वाली तुम्हारी जय हो, जय हो। तुम्हारे चरण इंद्र के मुकुटमणि से प्रदीप्त है। तुम सबको सुख और शुभ देने वाली हो और अपने सेवक को आश्रय प्रदान करती हो। हे भगवती, तुम मेरे रोग, शोक, ताप, पाप और कुमति कलाप को हर लो। तुम त्रिभुवन की सार और वसुधा का हार हो। हे देवी, इस संसार में एकमात्र तुम ही मेरी गति हो। हे दुखियों की वंदनीय देवी गंगे, तुम अलकापुरी को आनंद देने वाली और परम आनंदमयी हो। तुम मुझ पर कृपा करो। हे माते, जो तुम्हारे तट के निकट निवास करता है वह मानो वैकुंठ में ही वास करता है। हे देवी, तुम्हारे जल में कच्छप या मीन बनकर रहना अच्छा है। तुम्हारे तीर पर दुबला पतला गिरगिट क्रिकलास बनकर रहना अच्छा है, या अति मलिन दीन चांडाल फूल में जन्म ग्रहण कर रहना अच्छा है। परंतु तुमसे दूर कुलीन नरपति होकर रहना भी अच्छा नहीं है। हे देवी, तुम त्रिभुवन की ईश्वरी हो। तुम पावन और धन्य हो, जलमयी तथा मुनिवर की कन्या हो। जो प्रतिदिन इस गंगा स्तव का पाठ करता है वह निश्चय ही संसार में जल लाभ कर सकता है। जिनके हृदय में गंगा के प्रति अचल भक्ति, वे सदा ही आनंद और मुक्ति लाभ करते हैं। यह स्तुति परम आनंदमय सुललित पदावली से युक्त, मधुर और कमनीय है। इस असार संसार में उक्त गंगा स्तव ही निर्मल सारवान पदार्थ है। यह भक्तों को अभिलाषित फल प्रदान करता है। शंकर के सेवक शंकराचार्य कृत इस स्तोत्र को जो पढ़ता है वह सुखी होता है। इस प्रकार यह स्तोत्र समाप्त हुआ।